1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5. गाइस न्यू व्लॉग के साथ हुमी सिद्दीकी अगेन हियर एंड वेलकम बैक टू हुमी सिद्दीकी चैनल। गाइस लेट्स स्टार्ट टुडे व्लॉग। होप सब खैरियत से होंगे, मजेदार होंगे, शानदार होंगे गाइस। और गाइस अब होने जा रहा है हुमी सिद्दीकी के व्लॉग का आगाज, तो उसको मिस नहीं करने का, पूरा देखने का, स्टे ट्यून कनेक्टेड विद मी। जी हम यहाँ जब हम होने जा रहे हैं सनाया का होम टाइम। हम फटाफट रेडी हो चुके हैं, निकलते हैं सनाया को पिक करने के लिए। उसके बाद हम पिक करेंगे सुभान को और सुबह को, तो जो है चले हमारे साथ। और हम आ चुके हैं सनाया के स्कूल। और गाइस ये देखिए सनाया कौन से स्विंग पे है इस दफा। ये क्या चला रही हैं आप? ये हाँ बाइक। सनाया ने पहले सीसॉ लिया, अब किया है ये। अब और सनाया का एक और भी सनाया दिस, ये भी पता नहीं किस टाइप का। ये मुझे क्या लग रहा है, ये भी एक स्विंग है। ओफो भाई देखिए हम सनाया इधर बैठती हैं, हाँ, और मम्मा इसको ओ सनाया मम्मा ने अब ऐसे ऐसे अप करती है सनाया इसको। केयरफुल बी केयरफुल। वो सनाया का इसका स्टक हो गया। वो ये लो ऐसे ऐसे ऐसे। Sanaya, how was your day? Good. What you studied today? Oh, what's written on your hand? It's number 8. Show me your hand. Yeah. Oops, oops, oops. So now let's go to home. Huh? Mama is going to home now. Go home now. Yes, we are getting late. लो जी ये भाग के इधर आ गई है सनाया। सनाया is going up. सनाया be careful baby. Oh. Oops, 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 oops. Get up, get up. It's okay. अब ये कैसे होता है? ऐसे होता है ये। ओह सनाया we are getting late. Yes, Sanaya be careful. लंच मैंने नहीं खाया। आज आपने लंच नहीं किया? आने मुझे नगेट नहीं दिया ना। बेटा आप डेली नगेट्स लेके जाओगी? ओह ये लो, ये तो फिनिश हुआ हुआ है सनाया। कपकेक। आज सनाया डोनट्स एंड कपकेक लेके गई थी। अम्मा ने मुझे नगेट नहीं दिया ना। नगेट्स नॉट एवरी टाइम नगेट्स। अम्मा कहाँ जा रही है वाली बस में आप? कहाँ जाएंगे सनाया? ओके पानी यू मीन टू से बीच? ओके कौन लेके जाएगा? अब्बू। अच्छा अब्बू के साथ जाएंगे? ओके बीच पार्टी। पानी कहते हैं ना? यस कहते हैं जी। यस जी यस। क्या कहते हैं? जी या यस। गुड। Yeah, teacher. Yes, teacher. What's the teacher name? Yeah, teacher. Sanaya, what's your teacher name? Cocomelon. Cocomelon, Miss Cocomelon. Nice name. 3, 4, 5. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. ये कौन सी पोल है? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. क्यूटी। और अब 1, 2, 3 ऐसे नहीं, ये चिल्लाती क्यों ना?
ये चिल्लाना शुरू कर देती। ओहो, ऐसे नहीं, ऐसे करती। Now we are at home. A few moments later. ये बस है। This is a bus. Which color? Green. Green color bus. ये सनाया वाली बस डेली देखती है ना? डांस। Songs कहते हैं। Please play the songs. सनाया कहती है डांस, डांस। और हम आ चुके हैं सुभान के स्कूल और सनाया आ गया कि मैं के पीछे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सलाम करो, सलाम करो। पहले सलाम, पहले सलाम। ओए लटकू लटकू हो गई भाई सनाया, लटकू लटकू। Now let's go to pick Appy. Hi guys. Subhan, how was your day? Good. Good. सनाया को एनापी ने टॉफी दिया। आज आपको एनापी मिली थी ना? आपने उनको थैंक यू बोला था? यस, गुड गर्ल। ऐसे नहीं खाते, बैड मैनर्स। टेक इट इन माउथ। नो नो नो, बुरी बात। अरे सनाया रेड हो गया लिप्स। ओके our beautiful हरा भरा हैदराबाद, हरा भरा हैदराबाद। HBH। ओ भाई लेकिन सनी डे फुल है, सूरज ऑन पीक है। सना को ये भी पता है कि इस म्यूजिक पे कौन सा इनका सिग्नेचर स्टेप है। सुनाया गुड्डो। हमारी गाड़ी तो गड़बड़ हो गई है। डैमेज हो गई। सुभान, सुभान आप दबाइए गाड़ी के, बड़ा खराब हो गया। ड्राइवर सीट में तो ये नहीं हो अपने ना कार है, आप इस तरफ ना। मैं तो अपनी ये देखो ये लाइन चल रही है और वहाँ से गाड़ी लो जी। यहाँ पे तो भैंसों मोबाइल से शुरू हो गए। वो भाई साहब अपनी गलती नहीं मान रहे। उल्टे साइड से रहे थे और कह रहे हैं कि आपको राइट साइड जाना चाहिए। हम राइट साइड कैसे जाएंगे गाइस? ये देखिए राइट साइड पे तो फुटपाथ है और ये आ रहे थे लेफ्ट साइड से। कह रहे आप दबाते। अरे भाई कहाँ से अपनी गाड़ी दबाते हैं? हम फुटपाथ पे ले चढ़ा लेते क्या गाड़ी? बस भाई अब देखो बेचारी सुहा इंतज़ार फरमा रही हैं। ये सनाया को पता ही नहीं क्या हुआ। सनाया व्हाट हैपेंड? गाड़ी को लग गई। गाड़ी को लग गई। बस दुआ करो अल्लाह ठीक कर दे हमारी कार को, है ना? एक्सीडेंट हो गया है। तो वी आर एट होम गाइस और जो है हम चलते चिंकी मिंकी बबली के पास। इससे पहले मैं आपको दिखाती हूँ मेरा तेल कहाँ तक पहुँचा है गाइस। ये देखें अभी इसको 1 मंथ नहीं हुआ है धूप दिखाते हुए। कमिंग सनाया, बेबी कमिंग। लेट्स चेक वेयर इज आवर बंटी बबली। गाइस हमने पता है बबली को इसमें बंद कर दिया है। ओह माय माशाल्लाह। Here we got the egg. Where's our Chinky? Okay, वो रही। Yes. आपका भी पानी सब मैं चेंज करती हूँ, दाना पानी सब देती हूँ, ठीक है? Coming. So guys अभी हम जो है ना इनको पानी देते हैं, ठीक है? और हमें मिला है आज देसी एक अंडा एग। अब हमें जा रहा है सनाया का स्लीपिंग टाइम। लेट्स गो।
सनाया, हम जब ऊपर चढ़ते तो क्या पढ़ते हैं? क्या पढ़ते हैं? वेरी गुड, जोर जोर से पढ़। अल्लाह अकबर। हाँ बस, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। पढ़िए, आवाज ही नहीं आ रही मुझे। ये देखें गाइस सना की डिजाइन। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। सो पेन। सो गाइस हो चुकी है शाम, अब हम जा रहे हैं किचन में क्योंकि हो चुका है हमारा कुकिंग टाइम। तो देखिए आज हम क्या बनाएंगे, सो स्टे ट्यून एंड लेट्स गो इन किचन। सो गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं क्या, चिकन स्पैगेटीज। हमने बॉईल करने के लिए रख दिया है पानी। ये हमारी देगची भी बन चुकी है, यहाँ पे हम कर लीजिए चॉप। तो मैंने कहा चलो अपने ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। और 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, so 1. Our spaghettis are ready. चलो चलो खाना लगाते हैं। हाय गाइस, मेरी भी देखो। लिपस्टिक दिखाओ। लिपस्टिक नहीं है इससे होती है लिपस्टिक। अच्छा भाई चलो अब खाना खाते हो। ओके, इट्स डिनर टाइम नाउ। असंभव है असंभव। ओके जी उम्मीद। सो हम सब खाना खा पी के फारिग हो चुके हैं गाइस। इसी के साथ मुझे इजाजत है क्योंकि मैं अपना आज का व्लॉग यहाँ पे एंड करती हूँ। सो सी यू टुमारो विद न्यू डेली व्लॉग। लेकिन जिस किसी ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो गाइस। कैसे सब्सक्राइबर्स हो, हुमी सिद्दीकी के चैनल को 2K तक तो पहुँचाओ। फटाफट सब्सक्राइब करो और मुझे खुश करो। इतनी मेहनत से आप लोग के लिए व्लॉग्स बनाती हूँ, होप सो पसंद भी आते होंगे। सो सी यू टुमारो विद न्यू डेली व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफिज़।